हे भगवान, ये क्या कर रहे हो? तू क्यों रो रहा है? तुझे तो अभी तक मैंने मारा भी नहीं है। चलो घर में। आए बड़े बरसात में भीगने। बीमार पड़ोगे तो फिर बोलोगे स्कूल नहीं जाना है और स्कूल की छुट्टी मारोगे। मैं बीमार नहीं पड़ूंगा मम्मी। मम्मी मुझे बरसात में भीगना है। इधर आ तू। भीगना है तुझे? भीगना है? तुझे भी भीगना है? नहीं नहीं, मुझे तो पढ़ाई करनी है। अब देख क्या रहा है, जा पढ़ाई कर, नहीं तो बेलन से मारूंगी।